जैसा देखिए हम खड़े हैं यूएई के शारजा में और ये ट्रक चौराहे के आगे बीच चौराहे पे खड़ा हुआ है, बिल्कुल बीच रोड पे। तो आप भी सोच रहे होंगे ये ट्रक क्यों खड़ा है। तो बताते चलूँ, क्योंकि इस ट्रक और एक होंडा सिविक कार का कोलिजन हो गया, जिससे होंडा सिविक साइड से डैमेज हो गई, आगे से डैमेज हो गई। किसी की इंजरी होने की कोई अपडेट नहीं है। तो इस वजह से ये गाड़ियाँ अपनी जगह खड़ी हैं, क्योंकि जब तक पुलिस नहीं आएगी, इनका पेपर वर्क नहीं करेगी, तब तक ये किसी वर्कशॉप में ये गाड़ी नहीं बनेगी। और साथ ही साथ जिसको फ़ाइन मिलना है पुलिस फ़ाइन देगी, एंड जिनको इंश्योरेंस क्लेम मिलना है उनको इंश्योरेंस क्लेम का पेपर बन के मिल जाएगा, जिससे वो अपना क्लेम ले सकें।